घूर्णिफल कालिठू 3 दिन प्रबलरू अति प्रबल बर्षिब। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र देला सतर्क सूचना, हो जांतु सजग। तेबे आसंतु जानिबा केउ केउ जिला प्रति रहिछि अधिक विपद। पूर्व केन्द्रीय उत्तर बंगोपसागर आज लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेब। एहा पूर्वरु गतकाली घूर्णिफल सृष्टि होइछि। संभाव्य लघुचाप परवर्ती समय घनीभूत हुई सदृश लघुचाप क्षेत्र में परिणत हेब। यार प्रभाव रे 30 तारिख अक्टोबर 3 तारिख 8:30 जाए ओडिशा रे प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी करिथिबा बुलेटिन अनुसार 24 घंटा भितर मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, कंधमाल, गजपति, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, अनुगुल, बालेश्वर और भद्रक जिले में गोटेरु 2टी स्थान में वज्रपात सह घड़घड़ी मारिबार संभावना रही। से येलो वार्निंग जारी करा जायछि। 29 तारिख में केन्दुझर, मयूरभंज और बालेश्वर जिले में गोटेरु 2टी स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सबु जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होइपरे। सेपरि वज्रपात घड़घड़ी नहीं बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, गंजाम, गजपति, मयूरभंज, केन्दुझर, अनुगुल, ढेंकानाल, सुंदरगढ़, कंधमाल, मालकानगिरी, कोरापुट और रायगड़ा जिला को सतर्क सूचना जारी होइछि। सेथिपई येलो वार्निंग जारी करा जायछि। 30 तारिख में बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, खोर्धा, मयूरभंज, केन्दुझर, अनुगुल, ढेंकानाल, सुंदरगढ़, देवगढ़ और संबलपुर जिले में गोटेरु 2टी स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सबु जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होइपरे। सेथिपई येलो वार्निंग जारी करा जायछि। अक्टोबर 1 तारिख में मयूरभंज, केन्दुझर, अनुगुल, सुंदरगढ़, देवगढ़, संबलपुर, बरगढ़, झारसुगुड़ा, सोनपुर, बलांगीर जिले में गोटेरु 2टी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सबु जिले में 7 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होइपरे। सेथिपई ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। एहा छड़ा नवरंगपुर, नोआपड़ा, कलाहांडी, कंधमाल, बौद्ध, कटक, ढेंकानाल, जाजपुर, भद्रक और बालेश्वर जिले में गोटेरु 2टी स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सबु जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होइपरे। सेथिपई येलो वार्निंग जारी करा जायछि। 2 तारिख में नवरंगपुर, नोआपड़ा, बलांगीर, झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिले में गोटेरु 2टी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सबु जिले में 7 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होइपरे। सेथिपई ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। या छड़ा मालकानगिरी, कोरापुट, कंधमाल, बौद्ध, सोनपुर, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, केन्दुझर और मयूरभंज जिले में गोटेरु 2टी स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सबु जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होइपरे। न्यूज टेक्स ऑटो न्यूज।